नमस्कार दोस्तों, देख सकते हैं ये एक माइक्रोटेक यूपीएस है। मॉडल नंबर है XP 1400 और हमारे पास ये आया है। और इसकी प्रॉब्लम है, कस्टमर का कहना है कि बैटरी से कनेक्ट करते ही इसमें बीप की आवाज़ आती है और वो जो है बीप हट ही नहीं रहा है। तो चलिए हम सबसे पहले इसको बैटरी में कनेक्ट करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि सच में बीप आ रही है या नहीं। तो अभी हम आपको दिखाना चाहेंगे, जैसे ही हम इस पॉजिटिव टर्मिनल को, पॉजिटिव वायर को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं तो आप सुन सकते हैं इसमें। आप देखिए यूपीएस ऑन शो हो रहा है, जबकि यहाँ पे बटन से यूपीएस ऑन नहीं है और ये कंटिन्यू बीप मार रहा है। तो अब हम इसको ओपन करते हैं और जैसे ही हम पॉजिटिव के वायर को हटाते हैं तो हमारा बीप बंद हो जाता है। जबकि हमारा इन्वर्टर ऑन नहीं है, फिर भी डिस्प्ले में यूपीएस ऑन शो कर रहा है और ऑन करते हैं तो ऑन भी नहीं होता है, इन्वर्टिंग मोड में काम कर नहीं रहा है। तो आज हम इसके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। बने रहिए हमारे साथ अंत तक। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती रहे और हम आपके सामने इस प्रकार इन्वर्टर से रिलेटेड या फिर किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित वीडियो को लाते रहें। तो बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले हम इसको ओपन करते हैं और ओपन करने के लिए स्क्रू को हमने पहले से खोल रखा है। आपके सामने हम कवर हटाते हैं और देख सकते हैं इसमें सफाई तो है, मगर कहीं न कहीं पर चूहे जो हैं उनकी उपस्थिति को ये सब चीज़ें दर्शा रहे हैं कि इसमें चूहे रह रहे थे। तो जैसा कि सबसे पहले हम इस माइक्रो आईसी को निकाल कर के चेक कर लेंगे कि कहीं कोई इसमें कोई पिन ख़राब तो नहीं है। आपको हम दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर जो है पिन थोड़ी सी काली दिख रही है, तो हम इसकी सफाई करेंगे और उसके बाद फिर से इसकी टेस्टिंग करेंगे। ऐसी को निकाल कर साफ़ करके फिर इसको हम लगाएंगे और तब टेस्ट करेंगे कि फिर भी वैसा ही प्रॉब्लम है या नहीं। चूँकि गाइस कभी कभी क्या होता है कि अभी जो हमारा प्रॉब्लम शो हो रहा है, बिना स्विच ऑन किए यूपीएस ऑन दिख रहा है। तो इसकी टेस्टिंग के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके स्विच वाले पिन को निकाल करके और इसको हम टेस्टर की सहायता से ऑफ़ करने की कोशिश करते हैं। चूँकि माइक्रोटेक के किट में ये जो है ऑन रहता है, इसको ऑफ़ करने के लिए ये बटन का यूज़ किया जाता है। अगर इसको हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं तो ये हमारा यूपीएस ऑन रहता है। तो अब हम इसको शॉर्ट करेंगे तभी ये ऑफ़ होगा, किट ऑफ़ होता है। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें बैटरी कनेक्ट करते हैं और उसके बाद इसको शॉर्ट करके चेक करते हैं। तो हमने बैटरी के पॉजिटिव वायर को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया है। तो आप सुन सकते हैं बीप की साउंड लगातार आ रही है और आप देख सकते हैं हम इस पिन को टेस्टर के साथ शॉर्ट कर रहे हैं, फिर भी ये ऑफ नहीं हो रहा है। तो क्या इशू हो सकते हैं, इसको हम ठीक करेंगे। तो आपको एक चीज़ मैं दिखा देना चाहूँगा कि यहाँ पर जो है चूहों ने अपना काम किया है और कुछ केमिकल यानी कुछ लिक्विड टाइप का यहाँ गिरा हुआ लग रहा है, जिसकी वजह से इस सेक्शन में कुछ फॉल्ट आने की संभावना है। तो सबसे पहले हम किट को बाहर करेंगे और इसको हम बारी बारी से चेक करेंगे कहीं कोई रेजिस्टेंस, कोई रजिस्टर ख़राब तो नहीं हो गया है। उसके बाद फिर से हम इसको सेटअप करके फिर चेक करेंगे कि किट की क्या स्थिति है। तो चलिए सबसे पहले हम आईसी को निकाल के साफ़ करेंगे और फिर इस पिनों को देखेंगे। उसके बावजूद भी अगर ठीक नहीं होता है तो आगे की प्रॉब्लम को, फॉल्ट को पकड़ेंगे और उसको ठीक करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करने का ऊपर इसको किट को इस इन्वर्टर के बॉडी से बाहर निकाल करके और इनकी सफाई करके और डायरेक्ट 12 वोल्ट डीसी दे करके इनको हम चेक करेंगे ट्रांसफार्मर से अलग रख के। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से
इन पिनों पे थोड़े से डस्ट हैं, तो अब हम इनको अच्छे से साफ करेंगे और तब हम किट में इनको इंस्टॉल करके फिर से चेक करेंगे कि क्या वही इश्यूज आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम इन पिनों को साफ करेंगे। देख सकते हैं यहाँ भी कचरा है, यहाँ भी कचरा है, तो इनको साफ करके एक बार चेक कर लेते हैं। अगर सही हो जाए तो ठीक है, वरना हम आगे की फॉल्ट को देखेंगे। जहाँ हमने आपको बताया था कि यहाँ पर केमिकल टाइप में कुछ, लिक्विड टाइप में कुछ गिरा हुआ है, सबसे पहले हम इसकी सफाई कर लेते हैं, उसके बाद इसको लगा के फिर चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने पिन को साफ करके भी लगा दिया है, मगर फिर भी इसमें बीप आ ही रहे हैं। तो अब हम यहाँ पर जो इसको, इस माइक्रो पिन को ऑपरेट करने वाला जो वोल्टेज आता है उसको चेक कर लेंगे। उसके बाद इसको आगे की हम प्रक्रियाओं पर ध्यान देते हैं, जिससे ये फॉल्ट हमारा दूर हो सके। तो बने रहिए हमारे साथ। हमने क्या क्या काम किए हैं, कौन कौन से काम करने से क्या हुआ है, सब आपको डिटेल में बताएंगे। प्लीज़ हमारे साथ लास्ट तक बने रहें। जो इस माइक्रो के जो पिन है, इस पे इनपुट का जो 5 वोल्ट है वो भी आ रहा है। सब कुछ सही था, तो हमने एक दूसरी आईसी इसमें इसको चेंज करके देखी और साथ साथ हमने ये भी पाया कि ये जो क्रिस्टल है जिसका नंबर है, आप बता दूं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो N20 इसका नंबर है, आप देख सकते हैं। तो ये जो क्रिस्टल है, ये जो है इसको एम्पलीफाई नहीं कर पा रहा था, ये फ्रिक्वेंसी सेंड नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से ये मेंस जो इसका यूपीएस जो है इसका ऑफ नहीं हो पा रहा था और इसमें समय से लगातार बीप आ रहे थे। अभी हम आपको दिखाना चाहेंगे और एक बात हम आपको बताना चाहेंगे। आपको हमने जो शुरू में बताए थे कि यहाँ की जो 2 रेजिस्टेंस थे वो कट चुके थे और ये जो ट्रांजिस्टर था ये शॉर्ट हो गया था, जिसकी वजह से लगातार बीप हमारे आ रहे थे। तो हमने इस ट्रांजिस्टर को चेंज किया, इन दोनों रेजिस्टेंस को चेंज किए, आईसी भी हमने दूसरी लगाई है और इतना करने के बावजूद भी हमारा बीप आ ही रहा था, तो हमने इस क्रिस्टल को चेंज किया, तब जाके हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। अब हम आपको एक बार दिखाना चाहेंगे। देखिए, हमने फ़िलहाल में इस बोर्ड की रिपेयरिंग के लिए, इस किट की रिपेयरिंग के लिए हमने अलग से वायर इसमें जोड़ रखे हैं और आप देख सकते हैं हमने इसमें इंस्टॉल किया, जैसे सप्लाई दिया तो ये बीप किया और ये जो है ऑन ऑफ अब हो रहा है। जैसे कि देख रहे हैं, पहले जो प्रॉब्लम हो रही थी अब कुछ अलग हट के प्रॉब्लम आ रहा है। चलिए एक बार इसको हम इंस्टॉल करते हैं फाइनल, उसके बाद इसको चेक करते हैं। तो गाइस, हमने इस किट को अब सेट कर दिया है और हम आपको एक बार दिखा दें कि बैटरी के तार जो है, इन्वर्टर के जो पॉजिटिव वायर है बैटरी से हमने जोड़ दिए हैं, मतलब इन्वर्टर को फाइनली सेट कर दिया है। और अब हम इसको ऑन करते हैं। जैसे कि पहले बिना ऑन किए ही बीप आ रहे थे और यूपीएस ऑन की एलईडी ग्लो हो रही थी। तो देखिए, अब हम इसको ग्लो ऑन करते हैं तो देखिए हमारा ऑन करने पे ग्लो कर रहा है और हमारा इन्वर्टर भी हमिंग कर रहा है, यानी कि इन्वर्टर ऑन हो रहा है। तो गाइस, अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। जो बीप की प्रॉब्लम आ रही थी वो ठीक हो चुकी है। अब जो है इसमें जो सबसे पहले जो प्रॉब्लम था हमारा, यहाँ पर जो है चूहों के द्वारा पेशाब कर देने की वजह से जो रेजिस्टेंस ख़त्म हो गए थे, जिसकी वजह से आईसी ख़राब हो गया था, क्रिस्टल ख़राब हो गया था और ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो गया था। इन सबको हमने चेंज किया है। अब ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ये इन्वर्टर एकदम बढ़िया से काम कर रहा है। चलिए एक बार हम इसको मेंस दे करके चेक करते हैं। तो हमने इसमें मेंस दे दिया है और आप देख सकते हैं चार्जिंग भी शुरू हो गई। 8 एम्पियर मेंस ले रहा है और चार्जिंग भी बड़े बढ़िया हिसाब से कर रहा है, यानी कि चार्जिंग मोड ओके है। तो यानी कि हमारा अभी इन्वर्टर एकदम ओके हो गया। आप देख सकते हैं हाई एम्पियर चार्जिंग मोड में ये ऑन हो गया है। तो यहाँ तक बने रहने के लिए हमारे साथ बहुत बहुत आपका धन्यवाद। और फिर से हम आपसे एक बार कहना चाहेंगे कि प्लीज़, अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें
जितना हो सके तभी हमारा मनोबल बढ़ेगा और हम आपके सामने इस प्रकार इन्वर्टर से या फिर और इलेक्ट्रिकल वर्क से संबंधित वीडियो आपके सामने लाते रहेंगे। सो थैंक यू गाइस फॉर वाचिंग माय वीडियो।